बात आती है तो हमारे दिमाग में सीधा दक्षिण भारत के राज्यों का ख्याल आता है। उत्तर प्रदेश में कई बेहद सुंदर झरने मौजूद हैं। यहाँ हम आपको उन्हीं झरनों के बारे में बता रहे हैं जिनकी खूबसूरती देखकर आपका दिल वहाँ से लौटने को नहीं करेगा। मानसून के दौरान इन झरनों की खूबसूरती काफी बढ़ जाती है। चलिए आपको दिखाते हैं लखनिया दरी झरना, जो मिर्जापुर जिले में स्थित है। चुनार शहर से लगभग 22 किलोमीटर दूर पहाड़ों के बीच मौजूद झरने की खूबसूरती देखकर मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। चुनार दरी झरना लखियाना दरी झरने के पास ही मौजूद है, लेकिन दोनों झरनों के बीच का रास्ता काफी मुश्किल है। झरने की तलहटी में एक बड़ा सा पत्थर मौजूद है जो आकर्षण का केंद्र है। राजदरी देवदरी झरना चंद्रप्रभा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की सीमा से लगभग 2 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह उत्तर प्रदेश के सबसे खूबसूरत झरनों में से एक है।